दोस्तों आज हम एंग्री बर्ड खेल रहे हैं। ये थोड़ा इजी गेम है, सो हम एंग्री बर्ड 2 भी खेलेंगे। सो फर्स्ट ये खेलते हैं, देखते हैं कैसा लगता है। ओके, ये गेम मीडियम है, टफ भी नहीं है, ये इजी है आई थिंक। सो दोस्तों ये वेरी इजी है और मैं फर्स्ट लेवल तो कर लिया। मैं सोचा हूँ आज 5 लेवल करूँगा, तो ये भी हम पार करेंगे। ओहो, हमारी एंग्री बर्ड थोड़ा सा क्या बताओ। ओह आई लाइक इट। और एक है हमारा हो गया। ओ 3 स्टार। ओके, हमारा सेकंड लेवल भी कंप्लीट। Now is yellow ones. See what yellow ones do. First is red only. Okay, ये ऐसे तैसे नहीं होगा। यहाँ 4 है। ओके, मुझे दिमाग लगा के खेलना होगा ये। अरे ये थोड़ा डिफिकल्ट है, पर उतना भी नहीं इतना मैं सोचा था। अरे थोड़ा डिफिकल्ट है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। सो मैं आसानी से करूँगा ये, देखते हैं। अरे ये ना दिमाग खराब करके रखा है। यो ओके नाइस, हम 2 करे और 2 तो रह गया। सो आई थिंक ये लेवल हम कंप्लीट नहीं हो, और एक है हमारे पास, तो देखते हैं। ठीक है ये ओके, मैंने कंप्लीट नहीं कर सकता, फेल बोल रहा है। सो मैं ट्राई अगेन करूँगा। ये उतना भी डिफिकल्ट नहीं है, मैं पहले से नहीं खेला था। अरे ये ना नहीं हो रहा, ये थोड़ा डिफिकल्ट है पहला पार्ट। ओके कंप्लीट, लेवल कंप्लीट, सक्सेस, आई लाइक इट। आवर लेवल कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों हमारा 3rd लेवल भी हो गया और 3 स्टार, लाइक इट। अब हमारा 4th लेवल है, देखते हैं ये हम कैसे परफॉर्म करते हैं। लेट्स स्टार्ट। ओके शूट, सी व्हाई यू आर शूटिंग, एक्टिवेट, गेट इट नाउ 5 मिनट्स। सॉरी दोस्तों यहाँ ऐड है, सॉरी दोस्तों, आई एम सो सॉरी। तो दोस्तों हमारा ऐड हो गया। अब ये थोड़ा सा मीन्स क्या बोलूं, ये हमें कुछ दे रहा है और वी हैव बूम ब्लास्ट। आई थिंक वी हैव बूम ब्लास्ट एंड वी कैन डू इजीली। ओके एक बूम ब्लास्ट हो गया। तो दोस्तों अरे ओके 2 भी हो गया। अब है हमारा ये वाला। ओके अरे यहाँ ही फूट गया, ये कैसे बूम ब्लास्ट है रे, इसकी ऐसी की तैसी। जा हो जाएगा। अरे यस फूट गया और
हम सक्सेस हुए। आई थिंक हमारा 4th लेवल भी हो गया। सो हम और 2 लेवल खेल सकते हैं, हमारे पास टाइम तो है। ओके, लेट्स प्ले द नेक्स्ट लेवल। ओके, नाउ इज द ब्लू वंस टर्न। ओके, ये उतना भी इजी नहीं है। ओके, ये तो टपक गया, ये टपक गया। ए, ये हम इसके इंस्ट्रक्शन में नहीं ठीक से देख रहा। ओके, अरे गया गया गया। ओके, गया गया। और हमारे पास या अरे ये क्या हो रहा है? लेवल कंप्लीट नहीं हो रहा। और क्या? यस, कंप्लीट। यस ट्विस्टर, यस ट्विस्टर, आई लाइक इट। हमें ट्विस्टर हो गया। और ये हमारा लास्ट लेवल होगा, फिर हम वीडियो खत्म करेंगे। लेट्स स्टार्ट दिस लेवल। ओके, ये उतना भी इजी नहीं है। ओके, फर्स्ट हो गया। नाउ द सेकंड वन। सेकंड वन इज नॉट वेरी इजी। डम। And the third one is the last, I think. YOLO ones उतना भी अच्छा नहीं है। और फिनिश। हमारा 2 लेफ्ट था, वो मैं पॉइंट देगा। और तीसरा आई लाइक इट। और दोस्तों, मैं मेरा वीडियो यहाँ ही एंड करता हूँ। मैं इसका नेक्स्ट लेवल भी खेलूँगा, जितना लेवल है। देन मैं एंग्री बर्ड 2 खेलूँगा। ओके, सो एंड दिस गेम।